الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال الله سبحانه وتعالى وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون وقال الله سبحانه وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله العظيم. محترم بھائی دلور دوستو، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایمان عطا فرمایا ہے، لمبی حدیث ہے، ہم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آخرت میں جب جنت والے جنت میں اور جہنم والے جہنم میں چلے جائیں گے تو اس وقت میں اللہ تعالیٰ سے ان لوگوں ایمان والوں کے لیے جو ایمان لا کر جہنم میں چلے جائیں گے اپنی بدعمالی کی وجہ سے ان لوگوں کے سفارش کروں گا اور سفارش یہ کروں گا کہ اے اللہ ان لوگوں کو جہنم سے نکال کر جنت داخل فرما جن کے دل میں جو کے دانے کے برابر ایمان اللہ فرمائیں گے ٹھیک ہے ان لوگوں کو نکال لو جن کے دلوں میں جو کے دانے کے برابر ایمان کم سے کم. دوسری مرتبہ پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کروں گا. اللہ فرمائیں گے محمد سر اٹھائیے، آپ مانگیے آپ کو دیا جائے گا، سفارش فرمائیے سفارش کریں آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. میں کہوں گا یا اللہ جن کے دل کے اندر رائے کے دانے کے بارے میں ایمان ہو ان کو بھی جہنم سے نکال دیں. اللہ کہیں گے ٹھیک ہے جہنم سے نکال دیں. تیسرے وہ لوگ ہوں گے تیسرے درجے میں جن کے دلوں میں رائے کے دانے کے سے کم ایمان ہوگا، رائے کے دانے کے برابر ایمان نہیں ہوگا، اس رائے کا دانا بالکل باریک ہوتا ہے، اس سے بھی کم ایمان، ہلکا سا معمولی سا ایمان ہوگا، کہیں اللہ کا حکم ہوگا کہ تو ان کو بھی نکال دیں. اب اس کے بعد ہے ایسے ایمان والے جو جنہوں نے صرف کلمہ پڑھا تھا، جنہوں نے صرف کلمہ پڑھا تھا اور اپنے اعمال نہ کرنے کی وجہ سے جہنم میں چلے گئے، تو ان لوگوں کے متعلق حضرت اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کیا تھا، ان لوگوں کو بھی نکال دیں جنہوں نے صرف کلمہ پڑھا ہے. اللہ فرمائیں گے نہیں، میری عزت کی قسم، میرے جلال اور میری کبریائی، میرے قدرت کی قسم، ان لوگوں کو یہ میرا حق ہے، اب میں نکالوں گا ان کو. فرمائیں گے کہ وہ سارے لوگ جنہوں نے کلمہ پڑھا ہے ان لوگوں کو نکال کر جنت میں داخل کر دو. یہ سارا مدار ایمان پر ہوگا، ایمان پر، صرف ایمان پر نہیں بلکہ ایمان کی کمی بیشی پر. اگر ادنا درجے کا ایمان ہے، ادنا درجے کا یعنی جو کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے، تب بھی بدعمالی کی وجہ سے، اس لیے کہ اتنا کم ایمان انسان کو حرام سے نہیں روک سکتا. جو کے دانے کے برابر جو ایمان ہوگا وہ انسان کو حرام سے نہیں روک سکتا، اللہ کے عوامل پر نہیں چلا سکتا مضبوطی کے ساتھ، اس لیے کہ وہ تھوڑا ایمان ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی ایمان اصل میں ایسی چیز ہے کہ جس کو نہیں بتایا جا سکتا کہ اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے، اتنا بڑا ہے، وہ تو مثال اس طور پر دی تاکہ سمجھ میں بات آ سکے، حسی مثال دی ہے سمجھانے کے لیے، ورنہ جو کے دانے کے برابر ایمان کہیں دل کے کسی کونے میں جو کے دانے کے برابر ایمان پکا ہو نہیں ہے، بلکہ ایمان ایک کیفیت کا نام ہے، ایک یقین کا نام ہے، دلی کیفیت ہے. وہ یقین یہ کہ سب کچھ یہ کرنے والے اللہ ہے، سب کچھ یہ کرنے والے اللہ ہے، اللہ کا غیر اتنے سارے نقشے کائنات پر پھیلے ہوئے ہیں، یہ سارے نقشے اور سارے اسباب یہ اللہ کے حکم کے تابع ہیں. بکری اور گائے دودھ کے دینے میں اللہ کے حکم کے تابع ہیں، بارش برسنے میں اللہ کے حکم کے تابع ہیں، زمین اگانے میں، آسمان برسانے میں، دن اور رات اپنے آنے اور جانے میں، سردی اور گرمی کے موسم، یہ تمام چیزیں اللہ کے حکم کے تابع ہیں، یہ تابع ہیں، ساری چیزیں تابع ہیں. اس کا یقین یہ ایمان کہلاتا ہے. اور دوسری چیز کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم
के तरीके ही में 100% कामयाबी है। अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा जो तरीके हैं वो तरीके दुनिया वालों के तरीके तो क्या हो जाए, अगर अपने वक्त के नबी और अपने वक्त का मामूल भी तरीका ऐसा तरीका कि जिस पर नजात हो चुकी है उम्मत की अपने नबी के तरीके के मानने की वजह से, वो नबी भी अगर आ जाए उस नबी के तरीकों को भी इख्तियार किया जाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, तो वो तरीका भी मकबूल नहीं होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर किताब उतरी तौरात, एक सहाबी ने उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु वो तौरात के औरात पढ़ने लगे आप अलैहिस्सलाम के पास, आप अलैहिस्सलाम का चेहरा उस सुर्ख हो गया गुस्से की वजह से। आपने फरमाया उमर अगर तौरात नहीं बल्कि अगर खुद मूसा अलैहिस्सलाम भी अगर आ जाए तो उनकी और तुम सब की नजात मेरी इत्तेबाही के अंदर है, मेरे से हटकर मेरे तरीके से हटकर कोई तरीका वो नजात का नहीं है। इसका यकीन दिलों के अंदर आना ये ईमान है। इस ईमान को इसी अंदाज में समझाने के लिए दाने से तशबी देकर राय के दाने से तशबी देकर फरमाया। एक रिवायत में एक सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु से पूछा कि क्या सहाबा हंसते भी थे, एक तबई पूछ रहे हैं सहाबा के बारे में कि आपने सहाबा को देखा है तो बताए सहाबा हंसते भी थे क्या, पर मैं हाँ सहाबा हंसते थे लेकिन इन हंसने की वजह से गफलत में नहीं चले जाते थे बल्कि हंसने की हालत में भी उनका ईमान वो पहाड़ों से भी बढ़ा हुआ होता था। देखिए ये पहाड़ से तशबीह दी जा रही है, बताया जा रहा है मिसाल देने के लिए कि पहाड़ जैसा ईमान था। हज़रत सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन ईमान में अमल में हम सबके लिए नमूना है, हम सबके लिए नमूना है। कोई आदमी अगर सहाबाए किराम को अपने लिए नमूना नहीं समझता है तो गौर करे अपने ईमान के दिन के अंदर नक्श है, क्योंकि सहाबा सारे के सारे सहाबा हमारे लिए ईमान में नमूना है, आमाल में नमूना है। ईमान कैसा मतलूब है कि जैसा सहाबा थे, आमाल कैसे मतलूब है जैसे सहाबा के थे, हट कर अगर ईमान है सहाबा की ईमान तो पहाड़ों जैसा और हमारा ईमान जो जैसा, ये तो सहाबा के बराबर नहीं हुआ। ईमान सहाबा जैसा मजबूत है, सहाबा का ईमान कैसा था, थोड़ी सी तब्दीली हुई कैफियत के अंदर तब्दीली हुई, दिल के अंदर एहसास पैदा हुआ कि ऐसा लगता है कि ईमान के अंदर कमी आ गई, हंजला तो मुनाफिक है, हंजला मुनाफिक हो गया, इसलिए दिल की कैफियत के अंदर कमी आ रही है। तरीके से फरमाया कि सहाबा के नजदीक मर्दीबाद मुशाहदात के दर्जे में आ गए। मर्दीबाद क्या चीज है कि जिन चीजों का अल्लाह ने वादा किया है कि ये चीजें होने वाली है, कब्र का आदाब है, हश्र का अंदर हश्र का सारा मंजर है, ये हजरत सहाबा इकराम के सामने था, यानी गायब जो आंखों से चीजें हैं उन चीजों का इस्तेहजार था। ये इस्तेहजार ईमान कहलाता है, ईमान कहलाता है। एक सहाबी हजरत हारिस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु, आप सल्लम ने फरमाया कि हारिस किस हाल में सुबह की, अर्ज किया या रसूल अल्लाह ईमान वाला होने के हालत में सुबह की, अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वाला। आपने फरमाया हारिस हर चीज की एक दलील होती है, हर चीज की एक दलील है, ईमान की बुखार है तो बुखार की दलील है, तो जिसम गर्म है तुम्हारे ईमान की क्या दलील है। फरमाया अज़फ तु नफ्सी मिन दुनिया असहर तो रही थी वाकुआ तो रखा है, कि मेरे ईमान की दलील यह है कि मैंने अपना दिल अपना रुख वो दुनिया से मोड़ लिया है। अब क्या रुख है दिल का, अब दिल की कैफियत यह है कि दुनिया में दुनिया की रंगीनियों में दुनिया की चीज़ों में जी ही लगता, अब अल्लाह की इबादत में अल्लाह के हुक्मों को पूरा करने में इसमें जी लगता है। दूसरा फरमाया कि मैं रात को जागता हूँ और दिन को रोजे रखता हूँ, रात का जागना के रात का इबादत करता हूँ जिनको रोजे रखता हूँ, दलाइल पेश कर रहे हैं अपने ईमान के। मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, अगर हमने अपने ईमान और यकीन को अपने ईमान अमाल को अगर सहाबा पर पेश नहीं किया, यानी सहाबा से मिलाते हुए नहीं चलेगा हम तो बहुत दूर चले जाएंगे। नजात हमारी मुनहसर है इस बात पर कि हम अपने ईमान और अमाल को सहाबा से मिलाते हुए चलें कि कितना ज़्यादा हम सहाबा के करीब हैं।
सहाबा वाली जिंदगी पैदा करने की कोशिश करें, इसलिए सहाबा की जिंदगी को पढ़ाया जाता है, बोला जाता है, सुना जाता है, इसलिए कहते घर की तालीम भी हो। घर की तालीम अगर सहाबा के वाकया सहाबा की जाएगी तो हमारा घर का माशरा वो सहाबा वाला बनेगा। फरमाया हज़रत हारिस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि मेरी ईमान की दलील एक और है, क्या के मज़ीबात मुशाहदात के दर्जे में आ गए, जो चीज़ें क़यामत में पेश आने वाली है। नबी आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन चीज़ों का हुक्म दिया है, फरमाया है कि खबर दी जिन चीज़ों की क़यामत में ऐसा ऐसा मामला पेश आने वाला है, ये तमाम मामला जो कुछ होने वाले हैं ये तमाम मामला निगाहों के सामने आ गए मेरे। फरमाया कहानी अंदर आश रबी ही न युजा होगी कि जब मेरे रब का आश आया जाएगा तो गोया मैं अपनी आंखों से अल्लाह के आश को देख रहा हूँ। अगर हम अभी बैठकर अगर हमें क़यामत का मंजर हमारे सामने आ जाए कि क़यामत में किस तरीके से लोग अपने अपने आमाल के लिए फिक्रमंद होंगे, कि बास को आग उसकी तखनों तक, बास घूमने तक, बास को कमर तक और बास को गले तक न खले तक आग पकड़े हुए होगी, ये भी होगा, और बास को पसीना पसीने में शराबोर होंगे और सूरज वो एक नेजे के फासले पर होगा, आसमान और जमीन तांबे की बना दी जाएगी, आसमान को उखड़ दिया जाएगा, अल्लाह इधर आसमान को अल्लाह लपेट लेंगे और ये पहाड़ और ये सारी चीजें रुई के गालों में उड़ा दी जाएगी, हर एक के ऊपर एक कैफियत होगी कि मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा। यौम यफिरु अल-मर्उ मिन अखीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनीहि, इंसान अपने भाई से, भाई भाई से भागेगा, बेटा बाप से जुदा होगा, माँ अपनी बेटी से जुदा होगी, हर एक को एक ही फिक्र होगी, निकुल्ली बड़ी यौम इंशाअल्लाह यूनी, हर एक को अपनी फिक्र होगी जिसकी वजह से वो दूसरों की फिक्र नहीं करेगा, एक अमल भी कोई किसी को देने के लिए तैयार नहीं होगा। ये कैफियत वो सारा मंजर हमारे निगाहों के सामने हो तो अल्लाह का खौफ ऐसा बैठे इंसान पर, ऐसा बैठे कि नेक गुनाह करने का दिल ही न चाहे, गुनाहों से नफरत हो जाए और नेकियों का ऐसा शौक पैदा हो, ऐसा शौक पैदा हो कि अब नेकी ही करें। रिवायत में डराता है कि अल्लाह ताला ने भेजा जिंदगी को, देख रहा जन्नत कैसी है, जन्नत देखा बहुत बेहतरीन है। अगर जन्नत की सारी चीज़ों का मंजर हमारे सामने हो तो इंसान जन्नत की तलब में मुश्किल से मुश्किल मराहिल तय कर जाए, तमाम मुश्किलात बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो जाए, किस बुनियाद पर कि जन्नत का शौक और जन्नत की चीज़ों का पता चल जाए। अल्लाह ने फरमाया हुफ्फत जन्नत जो बिल्मकार है, कि जन्नत को नागवारियों से लपेट दिया गया, घेर दिया गया, कि पहला कदम नागवारी पर, दूसरा कदम जन्नत पर, पहला कदम अपने नफ्स पर, दूसरा कदम जन्नत पर, पहला कदम अल्लाह के हुक्म पर और दूसरा कदम जन्नत पर। जहन्नम जहन्नम को दिखाया और जहन्नम की सख्ती, वहां का आजाब और जमहरीर, जमहरीर एक तबका है जन्नत जहन्नम के अंदर जिसके अंदर सर्दी का आजाब हुआ, सख्त सर्दी, गहरी सख्त सर्दी, तकलीफ दे सर्दी, जमहरीर और जहन्नम की गर्मी, फिर समूह में वो हामी मौदल की भी हम लापारी थे वाला करीब और वहाँ के जंतुओं ऐसा काटेदार दरख्त ना हो, गलते बने ना नहीं गलते बने, और उसको खाने वाले ऐसे होंगे फमारी वो नमी घन गोकुल, उसी से पेट भर रहे होंगे रहने तक, और फिर फशारी मुन आलेही मिन हबीब फशारी मुन शुरबन हीम, के गर्म पानी और पीपर फूल ये पीने के लिए दिया जाएगा और उसको पीने की कैफियत होगी मारे प्यास के वो प्यास से ऊंट की तरह उसको पी रहे होंगे, पी रहे होंगे। इंसान को उस इंसान की आंतें उसके जिस्म से निकलकर बाहर पड़ी हुई होंगी और अपने आंतों के ऊपर वो चक्कर लगा रहा, अल्लाह हम सब की मदद कर दे। अगर जहन्नम का मंजर सामने हो तो गुनाह से नफरत हो जाए, से अल्लाह ने हफ्फत जहन्नम हफ्फत नार बिशहवात, मेरा सारी ख्वाहिशात पर को अल्लाह ने घेर दिया जहन्नम के लिए, सारे ख्वाहिशात पर जो चलेगा वो जहन्नम तक जाएगा, जो अल्लाह की नाफरमानी नाफरमानी करेगा वो जहन्नम तक जाएगा। अरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, ये मग़ीबात है सहाबा के सामने, ये सारा मंजर जो तज़किरे में हमारे हैं, जो आज तज़किरों में हमारे नहीं है, बल्कि आज हमारे दरमियान जन्नत का तज़किरा जहन्नम का तज़किरा ये कम है, क़यामत का तज़किरा नहीं है, इसलिए कि हम तस्करा नहीं करते, सहाबा इसके तस्करे पर थे, इसलिए सहाबा के सामने ये सारी चीज़ें मंजर के सामने थी, आंखों के सामने। अगर किसी के साथ कोई हादसा पेश आ जाता है तो कहता है कि आज तक वो मंजर मेरे सामने है, ऐसे ऐसे हुआ था, होता है
कोई हादसा पेश आ जाए, किसी की इंतकाल हो जाए, कहते कि मैं देख रहा हूँ मेरे सामने दम तोड़ रहे, ऐसा हादसा पेश आया। इसी तरीके से जहन्नम की हौलनाक थी, कयामत की हौलनाक थी, जब इसका तज़किरा होगा तो ये चीज़ यकीन के दर्जे में आएगी, और यकीन का आला दर्जा है कि निगाहों से चीज़ें नजर आने लगी। नजर आए तो सहाबा को ये चीज़ें नजर आने लगी थी, नजर। तो इस वजह से सहाबा अपने ईमान पर अमाल पर पुख्ता थे, पुख्ता थे। मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, ऐसी पुख्तगी हम में से हर फर्द से मतलूब है। हम हमें मालूम है कि नबी का तरीका है, लेकिन नबी के तरीके ही में कामयाबी है। अल्लाह आखिरत में सिर्फ उसी को कामयाब करेंगे, उसी को जन्नत में दाखिल करेंगे जिसकी जिंदगी 100% नबी के तरीके पर होगी। नबी जैसा उठना, नबी जैसा बैठना, नबी जैसा चलना, और एक एक अमल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर जिसका होगा, अल्लाह उसको कामयाब करेंगे। फरमाया रिवायत के अंदर कि जन्नत में कौन दाखिल होगा, आपने फरमाया कि जन्नत में वो दाखिल होगा जो मुझ पर ईमान लाएगा, और जो इनकार कर देगा जन्नत दाखिल नहीं होगा। फरमाया रसूलुल्लाह, इनकार कौन करेगा? कहा जो मेरी इताअत करेगा उसने वो जन्नत में दाखिल होगा, और जिसने इनकार किया वह उसने इनकार, और जिसकी जिंदगी में मेरा तरीका नहीं उसने इनकार कर दिया। अमली इनकार है, ये नबी का इनकार है। पहला जो खबर के अंदर सवाल आते हैं वो नबी के मुताबिक मुझे सवाल होगा। रिवायत आता है कि बाज़ रिवायतों के अंदर कि वो खबर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर तक बीच में सारे फासले हटा दिए जाएंगे, सारे हटा, और वो खबर वाला बराह रास्त हुज़ूर को देख रहा होगा, पूछेगा फरिश्ता बताओ कौन है। रिवायतों के अंदर आता है वही शख्स जवाब दे पाएगा जिसकी जिंदगी के अंदर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका होगा। बावजूद मालूम के, बावजूद ईमान लाने के, जवाब नहीं दे सकेगा वो आदमी, इसकी जिंदगी वो खैरों के तरीके होगी, खैरों के तरीके, गैरों का तरीका यहाँ काफी है। तारी रखना नबी का तरीका है, इमामा नबी का तरीका है, इसकी जिंदगी में सारे तरीके होंगे। एक एक अमल जिंदगी नबी के तरीके पर होगा तो वो उस कामयाबी के तरीके पर चलेगा। मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, ये है सारा दीन कि हमारा ईमान यकीन वो सहाबा जैसा हो, और हमारी जिंदगी वो नबी जैसी हो और सहाबा जैसी हो। ये है दीन, ये दीन जिंदगी में मेहनत से आता है, और इस दीन पर अल्लाह ने कामयाबी का वादा किया है। अगर ये दीन नहीं है जिंदगी में और सारी दुनिया का आदमी हाकिम बन जाए और हुकूमत में फिरौन और हामान को पीछे छोड़ जाए, नमरूद और शद्दाद से बड़ा हाकिम बन जाए, लेकिन जिंदगी में दीन अल्लाह और अल्लाह का हुक्म नहीं है, तो अल्लाह उसको उस बुलंदी से पस्ती पर लाने पर कादिर है। अल्लाह उसको ज़लील ख़ार करेंगे, जिस तरह फिरौन को ज़लील किया अल्लाह के हुक्मों को तोड़ने की वजह से, इसी तरह अल्लाह आज भी अल्लाह है, अल्लाह आज भी अपने कुदरतों के साथ मौजूद है। अगर दुनिया मिल रही, अगर दुनिया मिल गई तो आखिरत में पकड़ होगी, और अगर आदमी ईमानदारी के अंदर कानून बन जाए कि इतना बड़ा खजाना सारा जमा कर ले, लेकिन जिंदगी में दीन नहीं है, तो बावजूद सारे खजाने के, बावजूद सारे इज्जत के, नाम नमूद और शोहरत के, अल्लाह जलील कर देंगे, जमीन पर ठसा दिया गया, ये हुक्म को तोड़ने का नतीजा था। मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, ये दीन और सिर्फ यही दीन हमारी कामयाबी का जामिन है, इसी दीन पर कामयाबी होगी। सहाबा इस दीन पर, जिस दिन पर पूरे मुकम्मल कामिल थे, और ये दिन उनकी जिंदगी में मेहनतों के जरिए से आया था, और कैसी मेहनत थी उनकी, इस दिन को पूरे आलम में फैलाने की कोशिश थी, और इसके लिए अजीब गरीब बात है, इसके लिए सहाबा ऐसे तेजी से निकलते चले जाते थे अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए और अल्लाह के नाम को बुलंद करने के लिए, ऐसी तेजी से, ऐसी सबकत, ऐसा शौक और रब था अल्लाह के रास्ते में निकलने का, उसकी मिसालें मिलना मुश्किल है। हम सब के लिए नमूना है, एक अजीब व गरीब वाकया सुने। हजरत आमिर इब्ने आस रज़ी अल्लाहु अन्हु, हजरत आमिर इब्ने आस बड़े सहाबी हैं और मजबूत सहाबी सिपे सालार रहे, हजरत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के दौर, हजरत आमिर इब्ने आस रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उनको भेजा गया था, उमर ने भेजा मुल्क भेजा, मिस्र से पहले एक मुल्क में हजरत आमिर इब्ने आस को भेजा तो उस मुल्क में जाओ जमात लेकर और वहां मेहनत करो, अगर मेहनत करके उस पूरे इलाके को फतह कर लो, ठीक है, वो सब है, और उस मुल्क को फतह कर लिया।
रास्ते में हज़रत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु भी सफर पर है, ये भी सफर पर है, अलग अलग रास्ते में इन्होंने मुलाकात की हज़रत उमर से और कहा कि करीब में मिस्र एक इलाका है, करीब ही है, अगर आप इजाजत दें तो वहां भी चले जाए। तो हज़रत उमर ने रास्ते में थे इजाजत दे दी। जब मदीना तैयबा वापस आए तो हज़रत सहाबे किराम से मशवरा किया कि वो अम्र इब्ने आस का खत आया था और वो मिस्र जाने की इजाजत चाह रहे थे, कहाँ जाने की, मिस्र अभी जिसको इजिप्ट कहते हैं, मिस्र एक मुल्क है, तो उस मुल्क में जाने की इजाजत चाह रहे थे कि वहां जाकर मेहनत करेंगे और मुकाबला करेंगे। हज़रत उमर ने मदीना आकर मशवरा किया सहाबा से, क्या करें, मैंने तो इजाजत दे दी। तो सहाबा ने दिगर सहाबा ने कहा अमीरुल मोमिनीन आपने क्या किया, अम्र तो लोगों को हलाक कर देंगे, उनके साथ जमात छोटी है और मिस्र बड़ा मुल्क है, वहां की हुकूमत मजबूत है, अगर अम्र इब्न आस वहां चले जाते हैं तो ये सहाबा जो साथ में जा गए हैं उनके साथ वो हलाक हो जाएंगे, कम है, बड़ी थोड़ी तादाद है, इसके लिए तो बड़ी तैयारी करनी पड़ेगी, आप अम्र को इजाजत आपने कैसे दे दी, और अम्र जज्बाती आदमी है, ये मशवरा दिया कि आप उनको रोक लें। हजरत उमर ने फौरन एक खत लिखा अम्र इब्न आस के नाम और तेज रफ्तार सवारी से रवाना किया कि जाओ अम्र इब्न आस की जमात चल रही होगी और उनको जाकर एक खत सुनाओ। अम्र इब्न आस चल रहे हैं अपनी जमात के साथ, चले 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 और तेज रफ्तार पहुंचा कि अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, कि अमीर मोमिनीन अना रसूल व अमीर मोमिनीन, मैं अमीर मोमिनीन का कासिद हूं और अमीर मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ से पैगाम लेकर आया हूं। अम्र इब्न आस ने कहा अच्छा ठीक है, खत लेकर आए उनको, अभी पढ़ते हैं, अभी देखते हैं, और जमात को चलाते रहे, सुबह चलाया शाम चलाया बगैर रुके हुए तेजी से चलाते रहे चलाते रहे चलाते रहे। कुछ हर मंजिल पर खासी आता कि एक मैं पैगाम ले रहा हूँ, पैगाम देखिए जो सही, अभी देखते रुक अभी देखते हैं, और चलाते रहे चलाते रहे चलाते रहे, पहुंचे एक मंजिल पर, कहा भाई कहाँ है, अल्लाह के वो अमीरुल मोमिनीन का कासिद है उसको बुलाए। अब वो खासी आया, आप जाकर खत पढ़ो, क्या है खत में, खत पढ़ो, खत में ये लिखा था उमर ने कि अम्र के उमर बिन खत्ताब की तरफ से अम्र इब्न आस के नाम में खत, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अगर तुम अपने साथियों के साथ जा रहे हो तो जहां मेरा खत पहुंचे वहीं रुक जाओ, अगर मिस्र में दाखिल, ये कहा अगर मिस्र में दाखिल नहीं हुए हो तो जहां हो वहीं रुक जाओ, अगर मिस्र में दाखिल नहीं हुए हो तो जहां खत मिले वहीं रुक जाओ, और अगर मिस्र में दाखिल हो चुके हो तो अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़ो। अगर आमिर ने आपसे खत पढ़वाया फिर फरमाया पूछा साथ साथ से बताओ हम कहां हैं अभी, दाएं बाएं देखा या अमीर रूमी का कि हम तो अभी मिस्र में दाखिल हो चुके, मिस्र में दाखिल हो चुके, तो कहा ठीक है चलो बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़ो, अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़े और पूरे मिस्र को फतह कर लिया। अमर इब्न आस जानते थे खत पहले पढ़ लें कि खत के अंदर क्या लिखा है, इसीलिए उन्होंने इजाजत रास्ते में ली थी उमर से कि जहां पर दिगर सहाबा मौजूद ना हो, मदीने के अंदर सहाबा मौजूद थे तो मशवरा देने वाले थे, समझ गए थे अब मदीना पहुंचे होंगे, वहां से लोगों ने मशवरा दिया होगा और ये खत आया होगा मेरे नाम के, वहीं रुक जाओ, इस वजह से पढ़ा ही नहीं उन्होंने खत, इसलिए कि पढ़ने के बाद अमीर की बात मानना जरूरी है, खत पढ़ा ही नहीं, मिस्र में दाखिल हो गए, कहा बताओ भाई कहाँ है, कहा मिस्र में है, कि चलो अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़ो। मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, सहाबा अल्लाह के रास्ते में निकलने पर ऐसे शौक और रहमत वाले थे, तब उनसे अल्लाह ने दीन का काम लिया और तब इस जज्बात और कुर्बानी की बिना पर अल्लाह ने आलम में उनसे काम लिया और पूरी दुनिया में इस्लाम फैला दिया। मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, ऐसे जज्बात ऐसे कुर्बानियां ऐसे अजायब हौसले हम सबके बने, इसके लिए अल्लाह के रास्ते में मुख्तसर औकात के लिए महदूद औकात के लिए निकाल निकाल कर ये मश्क कराई जाती है कि हम निकले अल्लाह के रास्ते में सहाबा की तरतीब पर, ताकि इस्लाम ऐसा फैले हमारे जरिए से जमात और नफरुल हरकत से और इस नफरुल खुरूज का अमूमी माहौल बने जिससे अल्लाह का दीन कायम हो। जमाते फिर रहे माशाल्लाह, अपनी जान अपना माल लेकर मुल्क दर मुल्क फिर रही जमाते, और वो लोग जो इर्तिदा के रहने पर है दोबारा वापस आ रहे हैं,
किस बिना पर? कुर्बानी के बिना पर और इन जज्बात इन दुआओं की वजह से। मेरे भाई बहनों दोस्तों, हम सब इसके जिम्मेदार हैं कि हम अपनी जान माल को कुर्बान, हमने जान माल लगाकर अल्लाह के रास्ते में निकले और निकलकर अल्लाह के कलमे को बुलंद करें। हम सब इसके मुकल्लफ हैं। खाने कमाने के मुतालिक ये सवाल नहीं होगा कि तुमने खाया, तुमने दुकान खोली थी नहीं खोली थी, तुमने खेती की थी या नहीं की थी। हाँ, ये सवाल जरूर होगा कि अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए तुम्हारा क्या लगा, क्या लगा, जान लगी, ईमान लगा, क्या लगा, कितना लगा। मेरे भाई बुजुर्गो दोस्तों, हमको अपने आप को पेश करना है। सहाबे कराम के बच्चे भी जिस तरह पंजों के बल खड़े होकर खुद को पेश करते थे, और जिस तरह सहाबे कराम के बड़े और बूढ़े खुद को हर हर मौके पर तंगी में और आसानी में खुद को पेश करते थे, इस तरह हमको पेश करना होगा। तो फिर हम अपनी आंखों से अल्लाह की ऐसी मदद नुसरत देखेंगे जो सहाबे कराम के साथ हुई है। इसलिए अगर सहाबा के साथ मदद वो दीन की मदद करने पर, दीन की मेहनत पर हुई है, अगर हम सब भी दीन की मेहनत पर इसी तरीके पर आ जाए जिस तरह सहाबा थे, हम खुली आपको अल्लाह की मदद देखेंगे। अल्लाह हालात बदलेंगे, अल्लाह हालात बदलेंगे, अल्लाह आलम को मुसख़र करेंगे। जिस तरह सहाबा के लिए अल्लाह ने कायनात को मुसख़र किया था, पानी भी मुसख़र के पानी के ऊपर ऐसे गुजर गए जैसे खुश्की पर से गुजर रहे हैं, घोड़े की नाल तक भी गिरी नहीं हुई। और अल्लाह ने इस मखलूकात को मुसख़र किया था कि शेर भी रास्ता बता रहा है और जंगल के जानवर भी जंगल छोड़कर चले जा रहे हैं। ये कायनात को अल्लाह ने मुसख़र किया था सहाबा के लिए दीन की मेहनत की वजह से। अगर आज भी ईमान वाला अल्लाह के दीन की मदद नुसरत पर आ जाए तो अल्लाह की मदद नुसरत मुतवज्जे है। इसलिए मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, हिम्मत करें, अज़ाइम करें और इरादे फरमाएं कि जिनके चार पांच तीन मतलब लग गए हैं वो इरादे करें इंशाल्लाह हम पूरी दुनिया में जाएंगे और दुनिया के आखिरी किनारे तक जाएंगे, अपनी जान अपना माल लगाएंगे और पांच पांच में बैरून कम से कम अज़ाइम करें इंशाल्लाह। बताओ, हमारे जज्बात होकर अपनी जिंदगियां लगाएंगे इंशाल्लाह, लेकिन हिम्मत करके बताओ जिनके तीन मरतबा और चार मरतबा लग गए हो वो पांचवा बैरून के अजाइम करें, और जिनके चार मरतबा नहीं लगे हैं तीन मरतबा वो तो हिम्मत करें कि इंशाल्लाह मशगूली में रहते हुए चार मरतबा पहले से पहले जल्द से जल्द लगाएंगे। इसके लिए इरादे करो। बताओगे वसीम है माशाल्लाह, और बताओगे चार मरतबा जिनके तीन मरतबा ना लगे हो बताए कि इंशाल्लाह जल्दी से चार मरतबा लगाएंगे। बताओ हिम्मत करो, लिखाने पर अपने आप को पेश करने पर अल्लाह कबूल करते हैं, अल्लाह के रास्ते में हर कोई कबूल नहीं होता। अकील भाई माशा।